कैसे मैंने डार्क नाइट को मरते मरते बचाया। जैसे कि आपको पता है डार्क नाइट का हालत बहुत खराब था और एक भी गलती इसके लिए खतरनाक था। इसीलिए मैंने शुरुआत किया मिथिलीन ब्लू से, पर इस कंडीशन में वो इतना इफेक्टिव नहीं था। इसीलिए स्ट्रेस रिलीफ मेडिसिन डाल के मैंने थोड़ा वेट किया ताकि ये फाइनल ट्रीटमेंट के लिए थोड़ा स्टेबल हो सके। 30 मिनट के बाद ये थोड़ा स्टेबल हुआ और मैंने चेक किया ये कोई इन्फेक्शन तो नहीं। अच्छे से देखने पर मुझे इसका असली प्रॉब्लम पता लगा, जिसमें डार्क नाइट का स्लाइम कोट डैमेज है, उसके साथ साथ गिल और फिन्स में भी इन्फेक्शन है। पर मुझे डर था ये सर्वाइव करेगा कि नहीं। टाइम वेस्ट न करते हुए मैंने रॉक सॉल्ट ऐड किया जो स्लाइम कोड और इन्फेक्शन दोनों को क्योर करेगा। पर क्या ये डार्क नाइट को ठीक करने के लिए काफी था? इसी का जवाब मुझे कुछ देर बाद मिला जब ये बिल्कुल रिकवर कर चुका।